नमस्कार, मार्केट संवाद में आपका स्वागत है। अलका आईवीएफ श्री कनक हॉस्पिटल बुंदेलखंड का मात्र एक हॉस्पिटल जहां पर आप अपने घर में किलकारी सुन सकते हैं बच्चों की। और अलका आईवीएफ के द्वारा यहां पर सस्ता और उत्तम इलाज किया जाता है, जिससे आपके घर में बच्चों की किलकारी गूंजे और दादी अम्मा गोद में खिलाएं नाती पोतन को। तो ये वही हॉस्पिटल है, अलका आईवीएफ श्री कनक हॉस्पिटल बुंदेलखंड का मात्र एक ऐसा हॉस्पिटल झांसी में बना हुआ है। और आज स्वतंत्रता दिवस का पर्व है, झंडा लहरा रहा है और हम आपको पूरा हॉस्पिटल के बारे में बताते हैं। कौन डॉक्टर इलाज करता है यहाँ पर, बड़ा अच्छा इलाज होता है। और बुंदेलखंड में मात्र एक ही हॉस्पिटल ऐसा है कि आपको सस्ते और अच्छा इलाज झांसी में अलका हॉस्पिटल में मिलता है। झांसी में आईवीएफ। और ये आप जो देख रहे हैं गुब्बारों से सजा हुआ हॉस्पिटल को, ये आज स्वतंत्रता दिवस का पर्व है। 15 अगस्त पूरे देश में मनाया जा रहा है और हरे सफ़ेद और केसरिया कलर के जो गुब्बारे दिखाई दे रहे हैं, ये तिरंगा की पहचान है। अलका आईवीएफ के द्वारा जो इलाज होता है, बुंदेलखंड का मात्र एक ऐसा हॉस्पिटल है कि जो आपके घर में बच्चों की नाती पोतों की किलकारी आएगी और जब आवाज़ें सुनाई देंगी छोटे छोटे बच्चों की रोते हुए, तो समझ लो आपका जीवन सफल हो गया। और आपके घर में लक्ष्मी और पुत्र रत्न की जब प्राप्ति होती है तो बड़ी खुशी होती है। और ये अलका आईवीएफ के द्वारा जो इलाज किया जाता है, कितना साफ़ सुथरा हॉस्पिटल जगमगाता हुआ, हर जगह झंडे और बैलून से सजाया गया है। एक अकाउंट ऑफिस है, जैसा कि आप देख रहे हैं। यहाँ पर फर्स्ट एड जो ट्रीटमेंट दिया जाता है, इंजेक्शन वगैरह लगाए जाते हैं। फ्रिज में इंजेक्शन को रखना पड़ता है तो यहाँ पर मरीज़ों को लगा दिया जाता है। जैसा कि आप सुंदर रूम देख रहे हैं, ऐसा ही सुंदर जब आपके घर में पुत्र रत्न की प्राप्ति होगी और लक्ष्मी जी घर में विराजमान होगी। विराजमान क्या, जब पैदा होंगी तब ढोल नगाड़े बजाए जाएंगे। जब हम आपको बोर्ड में लेकर चलते हैं, दिखाते हैं कैसी फैसिलिटी है। ये आग बुझाने के लिए आप देख रहे होंगे यंत्र लगाया गया है, जैसा कि सरकार द्वारा आदेश है कि फायर की व्यवस्था की जाए। ये लिफ्ट लगी हुई है, जैसा कि आप देख रहे हैं। काफ़ी सुंदर बनाया गया है, कितने अच्छे रूम बनाए गए हैं। ये डीलक्स रूम है, एसी लगा है, 3 पलंग डले हैं। सर नमस्कार, स्वतंत्रता दिवस है आज और पूरे देश में झंडा फहराया गया है। क्या कहना चाहेंगे बुंदेलखंड वासियों से, क्या संदेश देना चाहेंगे? सभी भारतवासियों को पहले स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। और मैं तो यही कहूँगा, हमें भी अपने देश के लिए कुछ ना कुछ करते रहना चाहिए, जिससे हम आगे बढ़ें और हमारा देश भी आगे बढ़े। धन्यवाद सर।